नमस्कार दोस्तों, मैं शिव कुमार आपके सामने एक बार फिर हाजिर हूँ। जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसका पार्ट 3 लेकर। पार्ट 2 में ये जो दूसरा क्वेश्चन आपको दिख रहा है ये पेंडिंग था अपना। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने ये किया होगा बहुत अच्छे से। इसका आंसर डी आएगा। और जिस भी विद्यार्थी ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको भली भांति मिल सके। तो चलिए सर, बिना किसी देरी के आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 मैं पढ़ने जा रहा हूँ आप सभी के लिए। किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या अनुत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की 4 गुनी है। उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण होने वाले, ठीक है। अब देखिए, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ आप सभी के लिए उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण। उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या अनुत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या की 4 गुनी है। अगर अनुत्तीर्ण होने वाले बच्चा 1 है तो उत्तीर्ण होने वाले कितने हैं? 4 हैं, ठीक है। एक बात बताइए, 4 उत्तीर्ण वाले 1 अनुत्तीर्ण वाला, तो टोटल क्लास में कितने बच्चे? 5 बच्चे। कंडीशन वही है कल वाले क्वेश्चन जैसी। क्या यहाँ से स्टार्ट होगा? यदि परीक्षार्थियों की संख्या पहले से 80 कम होती, यानी कि जो बच्चे पहले आ रहे थे, ठीक है, हमें नहीं पता कितने भी आ रहे थे, में से मानना पड़ेगा 5x 1x और 5x। यदि परीक्षार्थियों की संख्या पहले से 80 कम होती, पहले 5x आ रहे थे, ये टोटल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब कितने कम आएंगे? 80 कम आएंगे। सॉरी, कितने कम आएंगे? 80 कम आएंगे। और अनुत्तीर्ण होने वालों की संख्या 20 अधिक होती। अनुत्तीर्ण मान लो पहले x थे, तो अब कितने होंगे? x + 20, यानी कितने ज़्यादा होंगे? 20 ज़्यादा होने वाले हैं। कितने ज़्यादा होने वाले हैं? 20 ज़्यादा होने वाले हैं। तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड करवानी थी, कल भी बताया था। अंतिम दशा में बोला तो उत्तीर्ण होने वाले तथा अनुत्तीर्ण होने वाले परीक्षार्थियों में 5:2 का अनुपात होता। तो 5:2 का जो रेशो होना था वो होता। कंडीशन सेटिस्फाइड कैसे करवाएंगे? 4x + 1x बराबर कितना आएगा? 5x में। या यूँ कह दूं कि 5x में से अगर ये घटाएंगे तो ये आएगा। ठीक उसी प्रकार -80 में से ये घटाएंगे तो ये आने वाला है -100, यानी कि 100 कम विद्यार्थी कम पास होते, ठीक है। 100 विद्यार्थी कम पास होते, तो इसको लिख पाओगे 7, क्योंकि 5 और 2 7, -100 + 20 -80, 4x + 1x बराबर कितना? 5। चाहे इन 2 को सोल्व कर लो, चाहे इस 2 को, और चाहे ये प्रथम और अंतिम को सोल्व कर लो। अब देखिए आप सभी यहाँ पे क्या होने वाला है। यहाँ पे सोल्व कर रहा हूँ आप सभी के लिए। 4x - 100 बराबर रखा जाएगा 5 के। 4x - 100 बराबर रखा जाएगा 5 के, और x + 20 रखा जाएगा बराबर 2 के। हम क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। नीचे सोल्व किया जाएगा इसको, ठीक है। अच्छे से देख लेना आप सभी विद्यार्थी। 2 को 4x से गुना करेंगे 8x, सॉरी -200 बराबर 5x + का 100। ये 5x इधर आएगा, 8x - का 5x बराबर 100। उधर -200 था, प्लस का 200 इधर आ गया। इसे लिख पाऊंगा मैं 3x बराबर 300, और x की वैल्यू कितनी आ चुकी है? 100 आ चुकी है। x की वैल्यू कितनी आ चुकी है? 100 आ चुकी है। तो एक बात बता दो आप मुझे, कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी थी? 5x थी। कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी थी? 5x थी, और x की वैल्यू कितनी है? 100 है। तो टोटल बच्चे आएंगे 5 × 100। मेरा आंसर कितना आएगा? 500 आएगा। मेरा आंसर कितना आएगा? 500 आएगा। उम्मीद करता हूं कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ पाए होंगे, ठीक है। तो ये कल के सेशन का था क्वेश्चन आप सभी का, 500 इसका आंसर आया था। आज हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की, अगले सेशन की। तो आज के सेशन में मैंने 4 क्वेश्चन लिए हैं आप सभी के लिए, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे ये अपना जो पार्ट 3 है, ठीक है। ये पार्ट 3 चल रहा है। पहला क्वेश्चन x² - y² तथा x - y का तृतीयानुपाती क्या है? चलिए यहाँ पे इसे सिंप्लीफाई करने वाले हैं हम। तृतीयानुपाती पूछा है, इसे लिख पाऊंगा मैं x² - y² रेशो x - y, ये प्रोपोर्शनल का साइन, समानुपात का, x - y रेशो t लिखेंगे। हर बार x लिखते क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में x है। तृतीयानुपाती देखो, ये क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन मैं आपको सीधा डायरेक्ट इनके सॉल्यूशन करवाऊंगा। बेसिक कॉन्सेप्ट इसके आप कहीं से भी सीख लो, या अपने जो पहले वीडियो अपलोड है उसमें सीखो आप सभी। तो बाह्य पदों का गुना बराबर अंतः पदों का गुना। तो बाह्य पद हैं t × x² - y² बराबर अंतः पदों का गुना x - y में x - y आएगा। तो t की वैल्यू यहाँ पर क्या लिख पाएंगे हम सभी?
ऊपर आएगा x माइनस वाई इंटू एक्स माइनस वाई बटे में एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर को लिख सकते हैं x प्लस वाई इंटू एक्स माइनस वाई। ये अब सभी को विद्यार्थियों को पता होना चाहिए। एक फॉर्मूला होता है, मैं बता देता हूँ फॉर्मूला क्या होता है कि एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर को लिख सकते हैं x प्लस वाई इंटू में x माइनस वाई लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये दिख पा रहा होगा। ओके, तो x माइनस वाई से x माइनस वाई कट जाएगा तो मेरा आंसर कितना आएगा? मेरा आंसर आने वाला है x माइनस वाई बटे में x प्लस वाई। मेरा क्या आएगा? आंसर आएगा। बहुत ही आसान और सिस्टमेटिक तरीके से करवाया गया है। अगर आप सक्सेसिव टर्म को समझ पाते हो, सक्सेसिव एक टर्म होती है, ये सभी उन्हीं पे कार्य करते हैं। चतुर्थानुपाती, तृतीयानुपाती, मध्यानुपाती, विततानुपाती सभी एक ही कॉन्सेप्ट पर काम करते हैं। जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ एक दूसरे पेज के ज़रिए। जैसे मैं आपसे पूछ लूँ मैं 8,16 का तृतीयानुपाती या फिर थर्ड प्रपोर्शनल पूछ लूँ, आप क्या बोलोगे सर? 8:16 समानुपात 16:x। बाह्य पदों का गुना बराबर अंत पदों का गुना। तो बाह्य पदों का गुना 8 इंटू एक्स बराबर 16 इंटू 16। एक्स की वैल्यू आएगी 16 इंटू 16 बटे में 8 दो दफ़ा जाएगा। मेरा आंसर कितना आएगा? 32। दिस इज़ द बेसिक फॉर्मेशन ऑफ दिस क्वेश्चन। अगर आप सभी सक्सेसिव को समझ पाते हैं तो देखिए क्या होने वाला है। अगर आप सभी सक्सेसिव को समझ पाते हैं तो इसका मतलब ये कि 8 ये इसका थर्ड प्रपोर्शनल है इसके डब्बे में। आ रही है ना बात समझ में? ओके, इन फ्यूचर में आपसे बोल दूं कि 12,24 का आप मुझे बताओ कि तृतीयानुपाती क्या होगा। ठीक है, उसके बाद मैं आप सभी से पूछ लूं कि 9,3 का तृतीयानुपाती क्या होगा। थर्ड प्रपोर्शन की बात हो रही है। ठीक है, अब देखिए आप सभी, अभी क्या होने वाला है कि ये एक सक्सेसिव टर्म है, मीन्स कि जो संबंध इन दोनों का आपस में होगा, जो संबंध इन दोनों का आपस में होगा वही संबंध इन दोनों का आपस में होगा। ठीक है, ये एक दूसरे से लिंक्ड हैं। ओके, अब देखिए 8 को कितने से गुना करूं कि 16 आए? 2 से गुना करूंगा। इस 8 को 2 से गुना करूंगा तभी तो 16 आया। और इस 16 को भी कितने से करूंगा? 2 से, तो ये कितना आएगा? 32 आएगा। देन सेम प्रोसेस यहाँ फॉलो किया जाएगा। इसको कितने से गुना करूंगा? 2 से, तो इस 24 को भी कितने से करूंगा? 2 से, तो आंसर कितना आएगा? 48। अब देखिए यहाँ पर गुना नहीं हो पा रहा है। 9 को 3 से भाग दिया तो 3 आया। अब 3 को भी 3 से भाग देंगे तो कितना आएगा? 1 आएगा। तो ये एक सक्सेसिव टर्म है। अगर आप ये समझ पाते हो तो बहुत ही शानदार चीज़ है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझा पाऊंगा। अब देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पर एक और सलीके से करते हैं, एक और मेथड से करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे चीज़ों को। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं लेकिन है बहुत शानदार ये। चलिए सर, अब देखिए आप सभी, ये था एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, कोमा लगा लेता हूँ, और x माइनस वाई का तृतीयानुपाती। यानी कि यहाँ पर एक रकम चाहिए जो डायरेक्ट थर्ड प्रोपोर्शनल आएगी। तो होने क्या वाला है आपको ये पता भी तो होना चाहिए ना। ये क्या आएगा? ये आएगा x प्लस वाई, एक्स माइनस वाई, कोमा लगाया x माइनस वाई, और मुझे ये आगे चाहिए। यहाँ से यहाँ आने के लिए क्या हुआ? इस पूरे एक्सप्रेशन को किससे विभाजित कर दिया गया था? x प्लस वाई से विभाजित कर दिया गया था, क्योंकि x माइनस वाई तो यहाँ पड़ा ही था, बटे में x प्लस वाई किया। यानी कि इस एक्सप्रेशन को x प्लस वाई से भाग करके ये आया, तो x माइनस वाई को भी किससे भाग करेंगे? x प्लस वाई से भाग करेंगे, तो ये मेरा डायरेक्ट क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। और ये काफ़ी पेपर में बहुत बार पूछा गया है। सिंपल है बिल्कुल, बहुत ही शानदार और अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, x तथा y का मध्यानुपाती बताइए। बच्चे को बताए मध्यानुपाती। अब सुन लो आप सभी, मध्यानुपाती बीच की टर्म है। जैसे कि मैं आप सभी से बोल दूं कि 4 और 9 का मध्यानुपाती बताइए। अब इसका मतलब है कि 4 और 9 के बीच का सिस्टम चाहिए। सॉरी दिखा नहीं आपको, वापस बोल देता हूँ। 4 और 9 का मध्यानुपाती चाहिए। 4 और 9 का मध्यानुपाती। अगर तृतीयानुपाती पूछता तो यहाँ पर बॉक्स बनाने की कोशिश करते। ठीक है, अब देखिए जो संबंध इन दोनों का आपस में है वही संबंध इन दोनों का आपस में है। इसी वजह से ऐसा लिखा जाता है कि 4 अनुपात समानुपात x अनुपात 9, यानी कि बाह्य पदों का गुना बराबर अंतः पदों का गुना। अब अंतः पदों का गुना कितना आएगा? x इंटू एक्स, एक्स स्क्वायर, और 4 इंटू 9 36, तो x स्क्वायर बराबर 36। x की वैल्यू कितनी आएगी? 6 आएगी। तो इन फ्यूचर हमेशा ध्यान रखोगे, अगर मध्यानुपाती पूछा तो हम क्या करेंगे? 4 और 9 का मध्यानुपाती पूछा है हमसे। ठीक है,
4 और 9 का मध्यानुपाती पूछेगा, बताओ क्या करोगे, तो 4 × 9 का डायरेक्ट स्क्वायर रूट करोगे, 36 का स्क्वायर रूट कितना आएगा, 6 आएगा। ठीक उसी प्रकार x तथा y का मध्यानुपाती, तो x × y का स्क्वायर रूट करेंगे, स्क्वायर रूट हम आगे कैरी नहीं कर सकते, तो मेरा आंसर कितना आएगा, √xy आएगा। कितना आंसर आएगा, √xy आएगा। तो ये दूसरा क्वेश्चन है। अब मैं होमवर्क नहीं दूंगा आप सभी को, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट में मुझे करवाना तो पड़ता ही है वो, ठीक है। अब हम करेंगे थर्ड क्वेश्चन। कौन सा क्वेश्चन करेंगे, थर्ड क्वेश्चन करेंगे हम सभी, ठीक है। ये लाइए, थर्ड क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार और सिंपल क्वेश्चन भी आप बोल सकते हो इसे, ठीक है। चलिए जी, दो राशि a और b का मध्यानुपात 16 है। अभी भी बताया था मध्यानुपात क्या होता है। दो राशि है a और b, इसका मध्यानुपात है 16, ये 16 लिख देता हूँ बीच में। और इन्हीं दो राशियों का, इन्हीं राशियों का जो तृतीय अनुपात है वो कितना है, 128 है। कितना है, 128 है। ए और बी का मान बताइए, ऑप्शन से डील करेंगे। मध्यानुपाती का मतलब ये है कि इन दोनों का स्क्वायर रूट करके, मल्टीप्लाई करके स्क्वायर रूट किया तो कितना आना चाहिए, 16। इन दोनों को गुना करेंगे, 16 × 12 192 होता है, 192 का स्क्वायर रूट 16 नहीं होता। फिर 8 × 32 होता है 256, ठीक है, क्योंकि इन दोनों का मध्यानुपाती 8 और 32 का मध्यानुपाती, क्योंकि मैंने अभी बताया कि 8 × 32 का क्या करेंगे, स्क्वायर रूट। इस 8 को लिख सकते हैं 4 × 2, इसे लिख सकते हैं 8 × 4, ठीक है। ये देखिए 8 और 8 का एक बाहर आएगा और ये 2, यानी कि ये कितना आ गया, 16। तो पहली कंडीशन तो होगी सेटिस्फाइड। अब बात करते हैं दूसरी कंडीशन की भी, 8 और 32 का यहाँ पर कितना आना चाहिए, 128 आना चाहिए। तो अभी भी बताया तृतीय अनुपाती सक्सेसिव होती है, इसको 4 से गुना करेंगे तो इसको भी 4 से गुना करेंगे तो मेरा आंसर कितना आएगा, 128 आएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये भी समझ आया होगा। और अंतिम क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम सभी, 4 नंबर क्वेश्चन। अब गुजारिश है कि आप सभी ये खुद ब खुद करना। अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर आएगा 2:3। तो इस सेशन में हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको अच्छा लग रहा है सेशन तो आप प्लीज़ शेयर जरूर किया करो, ठीक है। आप जितना मुझे मोटिवेट करोगे, लाइक्स आएंगे, जितने व्यूज़ आएंगे, मैं उतना ज़्यादा मोटिवेट होता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए सर इतना ही रखते हैं सेशन में। तो नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद, थैंक यू वेरी मच।